Good morning, students. Today we are going to complete some more paragraphs from our English Gul Mohar book, The Starting Point. Okay, so we had done till paragraph 3. Till here we have read that this is an extract from Milkha Singh's autobiography. And what happens that Milkha Singh has three fortunate incidents in his life after he joins the army, after he has his recruitment in the army. What are they? We'll see. The first is he is selected, all the new 500 recruits are to be will have to run in a 6-mile race. Okay, and Milkha Singh, he stands sixth in the 6-mile race. Okay, तो एक 6 मील की race होने वाली है. मिल्खा सिंह उसमें sixth आते हैं. ठीक है, that was his start as an athlete because that was the first time he got recognized as an athlete. Athletes कौन होते हैं? Athletes वो लोग होते हैं जो sports में involved होते हैं. ठीक है, so we'll start from paragraph 4. The names of the 10 recruits who qualified were announced before a large gathering of almost 300 people. So, जो 10 लोग थे, जो 500 लोगों में से, जो first 10 थे, उनका नाम एक crowd में, which was almost of 300 people, उस large gathering में announced किया गया था. Friends, even strangers, wildly applauded and thumped me on my back, shouting शाबाश. तो friends थे, strangers थे, सब लोग उनकी जीत से बहुत खुश थे. 500 लोगों में वो 6th थे, तो सब लोग ने उनकी पीठ थपथपाई एंड शाबाश कहा उन्हें. ठीक है, I was quite overwhelmed by the attention and appreciation I received that night and this incident became the starting point of my career as an athlete. So what happens that Milkha Singh वो बहुत ज्यादा overwhelmed हो जाते हैं. Overwhelmed means बहुत ज्यादा emotional एक होता है. जब emotions बहुत ज्यादा होते हैं उसको हम लोग कहते हैं overwhelming. तो he was overwhelmingly happy, you can say. उनको इतनी attention, इतना appreciation कह सकते हैं first time life में मिली and that was his starting point as an athlete. As part of our training, we had to run 6 miles every day. I eagerly looked forward to the end of the practice sessions when we would get the promised glass of milk. तो इन लोग को ये promise किया गया था कि इन लोग को रोज एक glass of milk मिलेगा जो first 10 athletes होंगे. तो क्या होता है कि इनके training के बाद मतलब हर रोज इनको 6 miles दौड़ाया जाता था. And जैसे ही practice खत्म होती थी, मिल्खा सिंह किस चीज का wait करते थे? He was waiting for the glass of milk that was promised. Okay. Our instructor was Hawaldar Gurudev Singh. तो इनके जो instructor थे, जो इनको instruct करते थे कि कैसे दौड़ना है, किस speed से, किस क्या techniques होनी चाहिए दौड़ने की, इन सब का जिम्मेदार कौन था? It was Hawaldar Gurudev Singh, who had been in the army for about 15 years. वो पहले army में रह चुके थे for almost 15 years. ठीक है. Although his task was to train new recruits, he was a good runner himself and he continued to participate in races. उनका task था कि वो जितने new runners हैं, जितने new athletes हैं, उनको train करना. लेकिन वो खुद भी, जो हवलदार गुरुदेव सिंह थे, वो खुद भी बहुत अच्छे athlete थे, वो खुद भी बहुत तेज दौड़ते थे और हर race में वो भी participate करते थे. ठीक है. Paragraph 6. Gurudev was a taciturn, no nonsense kind of man. Taciturn means जो बहुत कम बोलते हैं, जो बहुत reserved रहते हैं. ठीक है, मतलब ज्यादा बातचीत नहीं करते, ज्यादा involved नहीं होते लोगों में. तो गुरुदेव वैसे टाइप के लोग एक लोग थे. ठीक है, गुरुदेव was a taciturn, no nonsense kind of man. No nonsense means जैसे ऐसे ही फालतू में हंसना, हंसी मजाक करना, ये सब उनको पसंद नहीं था. He was not that kind of a man. Okay. His tough exterior hid his softer, gentler side. तो वो ऊपर से इतने tough, इतने कठोर दिखते थे कि उनकी उस कठोरता के अंदर उनका जो सॉफ्ट हार्ट था, जो सॉफ्टर साइड था उनका, जो नरम दिल था, जो सब, जो बहुत अच्छा, जो वो एक्चुअली में बहुत अच्छे थे, लेकिन ऊपर से वो इतने टफ थे कि वो अच्छाई जो है वो छुप जाती थी उनके टफनेस के नीचे. ही वुड रन विद अस ड्यूरिंग ट्रेनिंग सेशंस. जो जब ट्रेनिंग होती थी ये 10 लोगों की, तो गुरुदेव भी इन लोग के साथ दौड़ते थे. Prodding us with a danda. Prodding us means उनको जैसे धमकाना नहीं होता है, जब जैसे पीटी क्लास वगैरह में या फिर ऐसे गेम्स पीरियड में बहुत सारे टीचर्स ऐसे होते हैं, हम लोग ने वीडियोस वगैरह में देखा होगा कि डंडा लेके घूमते हैं कि भागो जल्दी, ये करो वो करो. तो वैसे ही वो भी जो है, ऐसे ही गुरुदेव भी एक ऐसी डंडा लेके इन लोग के पीछे दौड़ते रहते थे. ठीक है. रन बॉयज रन, रन फॉर आर रेजिमेंट. तो ये जो है बाकी जितने भी पार्टिसिपेंट्स थे सबको यही कहते थे कि भागो जल्दी जल्दी भागो, रन फॉर आर रेजिमेंट. ठीक है.
I strongly believe that he was instrumental in motivating me to strive to become a world-class athlete. Even today, when I think of his danda, I bow my head in respect. तो क्या होता है कि जो गुरुदेव का रोल था ये मिल्खा सिंह की लाइफ में बहुत अहम रोल था, बहुत बड़ा रोल था. मिल्खा सिंह इतने बड़े, इतने इंटरनेशनल लेवल के एथलीट बनने के बाद भी गुरुदेव का डंडा जब भी उनको याद आता है कि कैसे उन्होंने उनको ट्रेन किया, कैसे उनका सपोर्ट सिस्टम थे वो, तो मिल्खा सिंह का सर जो है वो इज्जत से, वो ऑनर से नीचे झुक जाता है. ठीक है. 6 weeks into our training, the center held a cross country race. तो इनकी ट्रेनिंग चलते चलते 6 हफ्ते हो गए थे. 6 weeks means 1.5 months, right? 4 weeks a month and 2 weeks means half month. तो 6 weeks means 1.5 month, okay? 1.5 month की ट्रेनिंग के बाद क्या होता है? The center held a cross country race. इसके बाद एक cross country race जो है ऑर्गेनाइज किया जाता है. ठीक है. क्रॉस कंट्री रेस मतलब कि इट वॉज नॉट ऑन अ पर्टिकुलर फील्ड, और आप कह सकते हो कि इट वॉज नॉट ऑन द ओपन रोड्स और समथिंग. इट वॉज इन द फील्ड ऑफ द कंट्री साइड. कंट्री साइड मतलब ऐसे जहां फील्ड हो, जहां जगह हो, कोई भी खेत मैदान ऐसा हो, वहां पे दौड़ना था. ठीक है. कोई ऐसा ये नहीं था कि कोई ट्रैक या कोई रोड, ऐसा कुछ नहीं था, वो फील्ड पे दौड़ना था. ठीक है. इन दिस इवेंट गुरुदेव केम फर्स्ट एंड आई केम सेकेंड. तो 6 हफ्तों बाद जब ये ट्रेनिंग के बाद ये क्रॉस कंट्री रेस ऑर्गेनाइज हुआ, तो गुरुदेव जो थे, जो इनके ट्रेनर थे, वो फर्स्ट आए एंड मिल्खा सिंह सेकेंड आए. अगेन आई बिकेम द साइनोशर ऑफ ऑल आईज. मीन्स फिर से ये सारे, पहली बार इनको जब एप्रिसिएशन अपलॉड्स मिले थे, जब 300 से ऊपर लोग थे, जब पहली बार इन्होंने रेस जीता था, 6th आए थे, तब मिला था. दोबारा तब मिला जब ये 6th जो ये रेस थी, क्रॉस कंट्री रेस थी, इसमें जब ये दौड़े एंड जीते, सेकेंड आए, तब इनको दोबारा वो सब मिला. साइनोशर मीन्स आप कह सकते हो एक्सपोजर मिला या फिर अप्रिसिएशन मिला. लोग इनकी तरफ देख रहे थे, मतलब इनको जानने लगे. ठीक है. साइनोशर मीन्स जैसे वो सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बन गए, फोकस पॉइंट बन गए. ठीक है. फर्स्ट गुरुदेव थे एंड सेकेंड वॉज मिल्खा सिंह. I was 20 or 21 at that time, but looked much younger. तो इस टाइम जब ये दौड़ रहे थे, जब ये दौड़ हुई, तब इनकी एज 20 या 21 years की थी, बट इनको देख के उनकी उतनी एज लगती नहीं थी, वो और छोटे लगते थे. ठीक है. आई वॉज आस्क्ड टू टेक पार्ट इन द ब्रिगेड मीट इन हैदराबाद, वेर आई वॉज आस्क्ड टू रन इन द 400 मीटर इवेंट. तो इसके बाद क्या होता है कि इनको बोला जाता है कि ब्रिगेड मीट है, उसमें आपको दौड़ना है एंड यू हैव टू रन 400 मीटर्स. आई वॉज ग्रेटली सरप्राइज बिकॉज आई डिड नॉट इवन नो वट 400 मीटर्स मेंट. तो शुरुआत में इनके साथ ऐसा होना कि ही वॉज रनिंग 6 miles. ठीक है. 6 मील दौड़ रहे थे, तो इनको पता ही नहीं था कि 400 मीटर्स कितने होते हैं. इनको आइडिया ही नहीं था कि 400 मीटर्स 6 मील से कम होते हैं, ज्यादा होते हैं, कितने होते हैं. ठीक है. यू हैड नो आइडिया अबाउट इट. I had always run 6 miles, but it was during the brigade meet that the second incident occurred, which made me even more determined to become a good athlete. तो क्या होता है कि इस ब्रिगेड मीट के टाइम पहला इंसिडेंट क्या था, जब वो सेलेक्ट हुए थे, दूसरा इंसिडेंट ये ब्रिगेड मीट था. ठीक है. दूसरे इंसिडेंट में ये ब्रिगेड मीट के टाइम पे उनका दूसरा इंसिडेंट हुआ जो इनको और ज्यादा मोटिवेट किया टू बिकम अ फास्ट रनर एंड एथलीट. ठीक है. इन द फर्स्ट प्रैक्टिस रन इन हैदराबाद आई टुक माई कैनवस शूज एंड रन बेयरफुट. तो पहली बार जब ये हैदराबाद में रन होता है, तो ये क्या करते हैं कि ये अपनी शूज निकाल देते हैं, कैनवस की शूज जो पहन के, स्पोर्ट शूज जिसे हम कहते हैं, वो निकाल के एंड ही रन बेयरफुट, मतलब नंगे पैर ये दौड़े. ठीक है. गुरुदेव क्लैप्ड हिज हैंड्स फॉर मी टू स्टार्ट. आई डिड एंड क्लॉक्ड 63 seconds. तो जैसे जैसे ये दौड़ रहे थे, गुरुदेव वॉज अप्रिशिएटिंग हिम, वो उनके लिए तालियां बजा रहे थे. एंड मिल्खा सिंह को कितना टाइम लगा? इट वॉज 63 seconds. 60 seconds मेक 1 minute, मीन्स he took 1 minute and 3 seconds to complete the 400 meters race. ठीक है. I was eager to run 4 more rounds. तो इसके बाद इन्हें 4 और rounds लगाने थे, तो he was eager to run more. ठीक है. After all, that was what I was used to running 6 miles every day. क्यों ये eager थे, क्यों ये 400 meters पे थके नहीं थे? क्योंकि इनको आदत थी रोज 6 miles दौड़ने की. ठीक है. So running a quarter mile seemed far too easy. 400 meters is equal to quarter mile. Quarter means 25%. ठीक है. 25% आप कह सकते हो 6 miles का होता है 400 meters.
तो 400 meters भाग के इनको लगा कि यार मैं कितना कम दौड़ रहा हूँ. फॉर एग्जाम्पल इफ यू रन ऑन योर स्कूल फील्ड, ओके, मान लीजिए जहाँ पे आप लोग का बड़ा सा ऑडिटोरियम जहाँ पे है, जो ओपन स्पेस है, वहां पे अगर आप रोज दौड़ते हो, तो अगर आपको छोटी सी कोई जगह पे दौड़ना रहता है तो आपको छोटा लगेगा, कम लगेगा, ठीक है. मान लो अगर आप बहुत ज्यादा काम करते हो तो आपको अगर कम काम रहे तो वो एकदम बहुत ही नॉर्मल, बहुत ही आसान लगेगा. वैसे ही इनके साथ भी हुआ. इनको 6 miles दौड़ने की आदत थी एंड 400 meters बस इनको दौड़ना था उस रेस में, ठीक है. विच मीन्स 6 miles इज 4 times of 400 meters, ओके. क्वार्टर मतलब यही होता है, ठीक. 6 miles इज 4 times into 400 meters, 400 meters का 4 गुना है 6 miles. तो इनको जब 400 meters दौड़ना था तो इनको ये बहुत ही कम लगा, बहुत ही आसान लगा, ठीक है. आई कंटिन्यू टू प्रैक्टिस फॉर मेनी डेज टू इम्प्रूव माई टाइम एंड सून आई वॉज रनिंग 400 meters इन लेस देन अ मिनट. तो इनको 400 meters दौड़ने में 63 seconds लगे थे, लेकिन इन्होंने अपनी प्रैक्टिस जारी रखी. रोज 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 ये प्रैक्टिस करते रहे एंड ज्यादा टाइम नहीं लगा कि इनको 400 meters दौड़ने में फिर 1 मिनट से कम लगने लगा. पहले इनको कितना लगता था, 1 minute 3 seconds, अब इनको 1 मिनट से कम लगने लगा, ठीक है. The day of the meet dawned bright and clear. As I made my way to the stadium, I noticed some men who were surrounded by senior officers and their families. So, ये जो brigade meet वाला दिन था, ये आ गया, ठीक है, finally आ गया. It was a bright and clear day, means it was a sunny day. As I made my way to the stadium, जैसे जैसे ये stadium की ओर बढ़ने लगे, जाने लगे, I noticed some men who were surrounded by senior officers and their families. तो इन्होंने जो है कुछ ऐसे लोगों को, कुछ ऐसे मैन को नोटिस किया. दे वर सराउंडेड बाय सीनियर ऑफिसर्स, बहुत सारे सीनियर ऑफिसर्स उन लोग के आसपास थे एंड उनकी फैमिलीज भी थी. द मैन वोर वेस्ट्स विद इंडिया रिटन ऑन देम इन बोल्ड लेटर्स. तो उन वो जो लोग थे, उन्होंने वेस्ट्स पहनी हुई थी एंड ऑन देयर वेस्ट्स वाज रिटन इन ब्लॉक लेटर्स इंडिया, ठीक है. दे सीम टू हैव एन एयर ऑफ पावर एंड प्रेस्टीज अबाउट देम. तो उनके आसपास ऐसा लगा कि उनके पास बहुत ज्यादा पावर है. जैसे कुछ लोग होते हैं ना, बहुत बड़ी ऑरा, बहुत अच्छी ऑरा किए होते हैं. जैसे कुछ लोगों के पास आप जाओगे तो आपको लगेगा वाओ ये कितने पावरफुल हैं या फिर कितने अच्छे हैं. कुछ कुछ फीलिंग्स आती हैं उनके पास जाके. तो मिल्खा सिंह को इन लोग के पास से वैसी वाली फीलिंग आ रही थी कि दे आर वेरी पावरफुल, दे आर वेरी प्रेस्टीजियस पीपल, बहुत रिस्पेक्टेबल लोग हैं, ठीक है. आई वॉज वेरी क्यूरियस टू नो हु दे वर. तो मिल्खा सिंह को बहुत इच्छा हुई जानने की कि वो लोग कौन थे. आई वॉज टोल्ड लेटर दैट दे वर एथलीट्स हु हैड रिप्रेजेंटेड इंडिया इन इंटरनेशनल स्पोर्टिंग इवेंट्स. तो मिल्खा सिंह को बाद में बताया गया कि ये लोग कौन थे. ये लोग वो एथलीट्स थे जिन्होंने इंडिया को इंटरनेशनल इवेंट्स पे रिप्रेजेंट किया है, ठीक है, इंटरनेशनल स्पोर्ट्स इवेंट्स पे रिप्रेजेंट किया है. दैट वॉज माई यूरेका मोमेंट. दैट वॉज माई यूरेका मोमेंट मीन्स उनको ऐसा लगा कि अब उनको पता चल गया कि उनको आखिर में लाइफ से चाहिए क्या. ही ऑल्सो वॉन्टेड द सेम थिंग. तो यूरेका मीन्स, एक्चुअली यूरेका इज अ वर्ड विच मीन्स आई हैव फाउंड इट, ठीक है. तो मिल्खा सिंह को जब ऐसा लगा कि दैट वॉज हिज यूरेका मोमेंट, उसका मतलब ये हुआ कि मिल्खा सिंह को ऐसा लगा कि अब उन्हें पता है कि उन्हें क्या चाहिए लाइफ से, ठीक है. नाउ ही वॉज मोर फोकस्ड, मोर गोल ओरियंटेड टूवर्ड्स रनिंग इंटरनेशनल इवेंट्स, ठीक है. I made a solemn promise to myself that I would not rest until I earned a place in that special world too. तो मिल्खा सिंह ने खुद को ये प्रोमिस किया कि मैं तब तक रेस्ट नहीं करूंगा जब तक मैं इस पोजिशन को हासिल कर नहीं लेता हूँ. मीन्स ही वॉज ऑल्सो डिटरमाइंड टू रन इन एन इंटरनेशनल रेस. द वर्ल्ड ऑफ इंडियन एथलीट्स हु हैड द प्रिविलेज ऑफ रिप्रेजेंटिंग देयर कंट्री मीन्स इंडियन एथलीट्स के उस वर्ल्ड में, उस दुनिया में उनको जाना था, इंडियन एथलीट्स के, जहां वो अपने देश को दूसरे देशों में जाकर रिप्रेजेंट करते थे. उनका ये प्रिविलेज था कि वो अपने देश को रिप्रेजेंट कर पा रहे हैं दूसरे देशों में, ठीक है. आई वॉन्टेड टू वियर ब्लेजर्स एंड वेस्ट्स विद द नेम ऑफ माई कंट्री रिटन ऑन देम. अब उनका भी मन हुआ कि उनको भी ब्लेजर्स और वेस्ट्स पहनने थे जिसमें उनकी कंट्री का नाम लिखा हो बड़ा बड़ा. जैसे हम लोग देखते हैं ना कि जब हमारे क्रिकेटर्स खेलते हैं, हॉकी प्लेयर्स खेलते हैं, तो उनके पीछे उनका नाम एंड द कंट्री दे आर रिप्रेजेंटिंग इज ऑल्सो रिटन. जैसे इंडियन प्लेयर्स पे लिखा होता है इंडिया, ठीक है, वैसे ही दे वर यू नो दिस वॉज वेरी काइंड ऑफ यू कैन से प्राउड मोमेंट फॉर हिम, वेरी डिटरमाइनिंग मोमेंट फॉर मिल्खा सिंह. ही वॉज डिटरमाइंड कि अब उनको ये चाहिए, अब उनको
अपने देश को दूसरे देश के इवेंट्स में रिप्रेजेंट करना है एंड अपने देश का नाम रोशन करना है. ठीक है, दैट वॉज अ प्रिविलेज फॉर हिम कि वो अपने देश का नाम रोशन कर पाए. ठीक, आई रिजॉल्व दैट आई वुड मेक माई कंट्री प्राउड ऑफ मी. ठीक है, तो इन्होंने क्या निश्चय किया, इन्होंने ये निश्चय किया कि अब मैं अपने देश को अपने ऊपर गर्व करवा के रहूंगा. वी ऑल आर प्राउड ऑफ मिल्खा सिंह टूडे, राइट? सो वाई आर वी प्राउड? बिकॉज उन्होंने हमारे देश को एक अलग पहचान दी है. ठीक है, वैसे ही ये भी मिल्खा सिंह ने भी यही डिसाइड किया कि मैं अपने देश को अपने ऊपर प्राउड करवाऊंगा. माय कंट्री मैन विल बी प्राउड ऑफ मी. आई विल मेक द नेम ऑफ माय कंट्री हायर इन इंटरनेशनल इवेंट्स. ठीक है, चलो पैराग्राफ 9 से वी विल कंटिन्यू इन आर नेक्स्ट क्लास. ज्यादा है भी नहीं बचा, थोड़ा सा ही है. आई थिंक नेक्स्ट क्लास में कंप्लीट हो जाएगा. फ्रॉम पैराग्राफ 9 वी विल कंटिन्यू इन द नेक्स्ट क्लास. ओके, कोई भी प्रॉब्लम हो इतने जितना आज हम लोगों ने पढ़ा है, इतने में कोई प्रॉब्लम हो तो आप लोग वीडियो के नीचे कमेंट करिएगा. थैंक यू स्टूडेंट्स.